रात का सन्नाटा था। अली एक पुराने वीरान घर में दाखिल हुआ, मोबाइल की टार्च के साथ। अचानक इसे किसी के रोने की मध्यम आवाज सुनाई दी। कोई है। अली आवाज के पीछे गया। एक जंग आलूद बंद दरवाजा सामने था। यह दरवाजा तो बरसों से बंद है, इसने घबरा कर कहा। जैसे ही अली ने हाथ बढ़ाया, दरवाजा खुद ब खुद खिल गया। पीछे सिर्फ गुप अंधेरा था। अली ने अंदर कदम रखा ही था कि एक सफेद साया चीखता हुआ इसकी तरफ लपका। कुछ दरवाजे सिर्फ बाहर से ही बंद होते हैं, अंदर से नहीं।